कछुआ ने गिनती किया, उसका एक बच्चा गायब था। इधर इसका बच्चा भटकते भटकते कुत्ते के नीचे आया। कुत्ते को लगा उसने अंडा दिया है। मैं नहीं मानता। कुत्ते ने अंडे का पीछा किया। अंडा जाकर मुर्गी के नीचे छुप गया। मुर्गी ने अपने हस्बैंड को आवाज लगाई। ये क्या सुन रहा हूँ मैं? मुर्गा दौड़कर आया। क्या रे भिख मंगिया? मैंने कुछ नहीं किया। चल बस। मुर्गा ने कुत्ते से अंडा ले लिया। कुत्ते ने मुर्गा को, मुर्गा ने अंडा वापस किया।